ये गाय दिन पर इस गड्ढे को खनती है और एक बड़ा सा तालाब को खनती है और तालाब में रंग बिरंगी मछलियों को छोड़ देती है। कुछ दिनों में मछलियां बड़ी हो जाती हैं, लेकिन एक दिन शातिर भालू तालाब की मछलियों को पकड़कर खाने लगता है। तभी गाय ये सब देखकर गुस्से में आ जाती है और भालू से लड़ने लगती है, लेकिन भालू गाय को उठाकर पटकता है और बहुत मारता है। फिर गाय पुलिस को फोन कर देती है। पुलिस आती है और गाय पुलिस को भालू की सारी बात बताती है। पुलिस वाले गाय की बात को मान लेते हैं और भालू के हाथों में हथकड़ी पहना कर ले जाते हैं। ये क्या, अभी तक इस मेहनती गाय के लिए आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं